वेलकम टू माय चैनल। तो होप समस्ते भलरे ही थिबे। तो वर्षा दिन आसुची तापरे शीत दिन भी आसीबो। तो मोस्टली समस्ते ठंडा काश ज्वर पड़े। तो बड़ लोक तो ठंडा काश हवा नॉर्मल कॉमन से माने मेडिसिन खाई नेबे किसी प्रॉब्लम नहीं। बट स्पेशली छोट छुआंक कि ये टाइमटा बहुत ही टफ कहीं न्यूबॉर्न बेबी ठू आरंभ करके 1 ईयर पर्यंत से बहुत ही बहुत शीघ्र ठंडा धरे कहीं इम्यूनिटी बहुत कम थाए। तो इजिली ठंडा हो जाए। तो घरे भी प्राय समस्त को ठंडा होता है। तो से माने भी जो इम्यूनिटी कम थाए तो से बहुत शीघ्र कैच कर नियंती ठंडा को। तो से टाइमटा सीरियसली बहुत ही टफ थाए। तो मुझे आपण मान सहित किसी मोर एक्सपीरियंस शेयर करी। तो कौन है हुए ना जो छोट छुआ था छोटू 1 ईयर 2 ईयर पर्यंत बहुत ही कष्ट से पीरियडटा माँ हबार खुशी जी सुंदर से कष्टदायक भी से माने बहुत टायर्ड लगे बहुत इरिटेट भी लगे बेले बेले। और स्पेशली जो पिलार देह खराब थाए पिला जो राति सारा शुएनी छुआ जी कष्ट पाए माँ ताठू अधिका कष्ट पाए। तो जदि आम कि माने किसी टिके हेल्प करदे छुआ मान को किसी रेमेडीज होम रेमेडीज करके किसी हेल्प करवा तो से माने भी भलसे शांति रे राति सारा शोई पारती और माँ भी टिके खुशी थाए। तो से विषय आज टिके कथा हवा आपण मान सहित गोटे शेयर करी जहाँकि मो झील जो छोट थिला मुझे सहित अप्लाई करी। तो टचवुड मो झीर सान बेले एत ठंडा ताको हेनी आउ से जितेबाला भी हुए मुझे अप्लाई करे बहुत रिलीफ मिले। तो सहीटा आपण मान सहित शेयर करी। तो जो मैंने भी नुआ नुआ माँ होती से निश्चिंत रूपे टिके हेल्प मिल। तो जदि आपण आखपाखे कहार भी छोट छुआ अच्छा घरे छुआ अच्छा तो आप निश्चिंत यहाँ ट्राए करूँ और से सहित भी यहाँ शेयर करूँ निश्चिंत हेल्प मिल। तो मु गोटे मदर हिसाब से कहूँ मत भी बहुत हेल्प मिलता तो आपन को भी मिल। तो चलते सहीटा कौन कहि से हूँ होममेड विक्स। तो मार्केट रे भी छोट पिला बेबीज विक्स बेबीज मिलूँ तो सहीटा भी आप अप्लाई करेंगे। बट डॉक्टर मान भी मना करती से अप्लाई करने कहीं तार टी बहुत स्ट्रंग स्मेल थाए पिला को बहुत इरिटेट कराए से आम भावे कि नहीं भल लगे बट से सीरियसली बहुत इरिटेट करे। तो से कि बेटर जदि घरे आम कि बनई पारिबा जमती कि आप देखिथे विक्स रे गोटे कर्पूर स्मेल आसे। तो यहाँ सेमती गोटे बहुत ही इजी 5 मिनिट्स लगनी घरे ही सब जिन अच्छी जमती कि देसी घी आ कर्पूर से होममेड विक्सटा हम। तो एबे तो मुझे तार रेसिपीटा देखी बट ता पूर्व किसी कथा कहीदे। तो तार लगे माने केमती लगेबे तो सहीटा को आप कर सारापर आप आराम से स्टोर करके कौटी भी रखीदे ठंडा जगार। तो किसी कुछ गरम करने दरकार नहीं आराम से आणवे जमती कि बेबीर चेस्ट रे तार पाद तले पिठी आराम से लगेदेवे और लगे सारापर खोला रखिए जिते सांग सांग कवर करके रखीदेवे जमी सॉक्स पिंधेदेवे पूरा कवर करके ड्रेस पिंधेदेवे जमी एयर एक्सपोज न हो एयर से लगनी। तापर आउ गोटे जिन करूँ जो पिला शोई नाकरे डायरेक्ट लगेनि कहीं बहुत इरिटेट हम। तो जो पिला शोई तार पाखपाखी ब्लांकेट हो जाऊ तार ड्रेस रे डट डट करके पाखापाखी जो भी संभव टी जब आप लगेदेवे तार जो बहुत ही बढ़िया गोटे स्मेल आसे से स्मेलटा नाकरे जाकि नाकटा क्लीन रो। तो नाक जो क्लीन रो पिला आराम से राति शोई पार। तो मु तो झील जो मोर छोट थी मुझे सबुदिन रात मोस्टली ठंडा जो मैंने सबुदिन तो कहीपरि जिते ठंडा हुए तो मुझे कौन करे ना तार ड्रेस रे और पिलो पाखे साइड रे ब्लांकेट रे चारिआडे डट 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 कर लगे तार जो धीरे धीरे स्मेलटा नाक भर जाए नाक बहुत ही क्लीन रुहे राति सारा आराम से शुए। तो यही विक्सटा भी आप स्टोर करके थरे बनईदे बारंबार बनइबा किसी आवश्यकता नहीं थरे बनई के आराम से स्टोर करके रखीदे। तो बड़ मैंने भी लगे पारे सेमती किसी ना कि खाली छोट पिलांई यहाँ बड़ मैंने भी लगे पारे। तो ठीक अच्छे चलते देखा रेसिपी। प्रथमे आमे गैस रे गोटे छोट पैन को गरम करिबा। पैनटा किछि समय गरम हेबा परे सेथिरे आमे 2-2.5 चमच देसी घी दबा। घीटा टिके गरम हो सारापर आम से 7-8टा कर्पूर दबा। तो मो पाखे यहाँ छोट छोट कर्पूर अच्छी बोली से अधिका दूसरी जदि आप बड़ साइज कर्पूर थी तो आप घीर क्वांटिटी देखिकी ही कर्पूर देवे। तो देखो कर्पूरटा केमती बहुत शीघ्र
घीरे मेल्ट हो जाऊँगी बहुत ही कम टाइम लगे हाँपाई कि किंतु आपण सब ध्यान रखिए गैस रो फ्लेम को हाई करें नचेत घीरे निआं धरिबार बहुत चांसेस अधिका तो सब सिम रे ही नजर रखिकी ही करुथिबे। तो देखंतु केते बढ़िया गोटे बहुत बढ़िया सुंदर स्मेल आसूची विक्स रे जो स्मेल आसे एक्जाक्ट से स्मेल ही आसूची आपन टिके नाक पाखक नहीं देखंतु सेम स्मेल। एबे देखंतु हमरा विक्सटा रेडी हो गला तो एबे आपको बंद करके आपको कवर करके रखिदेवा जेमती यार स्मेलटा बाहर को जीवनी। तो किसी समय आपण एमती आपको घोड़े की रखी दिंतु तो एटा ठंडा हो आपको गोटे गोटे एयरटाइट कंटेनर रे आपण बंद करके रखिदेवे देखिए एटा ठंडा हो गला पूरा एक्जाक्ट विक्स भली ही होइथिबो। फ्रिज रे रखिबार किसी आवश्यकता नहीं जोठी कोनोसी भी रूम टेम्परेचर रे कोनोसी भी जगह ठंडा जगह रे रखि परिबे। तो जदि आपण मानको ये ब्लॉगटा भल लगी तो प्लीज़ लाइक करंतु शेयर करंतु आ सब्सक्राइब करंतु मो चैनल दीप्तिर कथा को आ जो भी आपण आखपाखे जी भी जस्ट छुआ जन्म होती छोट अच्छी वर्षे 2 वर्षर अच्छी तो आपड़ से पेरेंट्स मान सहित ये वीडियो को शेयर करंतु निश्चिंत हेल्प मिल तो मत तो बहुत ही हेल्प मिलता मो झील को सीरियसली मो झील बहुत बेनिफिट्स पाई एथरू मु भी बहुत रिलीफ मिली मत तो आपन को भी निश्चिंत रूप हेल्प मिल तो जदि जदि पारुछंती से सहित भी शेयर करंतु ठीक अच्छे जदि आपको भल लगुच तो नेक्स्ट वीडियो आसबि ठीक है। चलते बाय बाय नमस्कार।